तो गाइस यार आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक लड़का एक लड़की की ऐसी कहानी जिसको आप अगर सुनिएगा तो आपका मतलब क्या बोलते हैं दिल खुश हो जाएगा और थोड़ा सा तकलीफ होगा यार, क्योंकि वो दोनों का लव स्टोरी बहुत ही अजीब तरह का था। ठीक है, तो आज मैं जिसके बारे में बताने जा रहा हूँ उन लोग का, वो लोग यहीं पे वो लोग अपने जान दे दिए थे। इसी जगह जिस जगह हम आए हैं उसी जगह वो लोग जान दे दिए थे। कहा जाता है वो दोनों लड़का लड़की यहीं गांव के स्कूल ही में कभी वो लोग पढ़ाई करते थे। ठीक है, वो बचपना में दोनों पढ़ाई करते थे। पढ़ाई करने के बाद वो दोनों में क्या बोलते हैं प्यार हो गया था। ठीक है, पढ़ाई होने कंप्लीट लगभग 1 kg से लेके 9th kg तक वो लोग कहा जाता है पढ़ाई साथ में किए थे। कहा जाता है वो लोग साथ ही में पढ़ते थे। ठीक है, अब वो दोनों साथ में पढ़ते पढ़ते वो दोनों का प्यार चालू हो गया। वो दोनों लगभग मैट्रिक भी साथ में सुनने में आया है, लिखे थे साथ में। ठीक है, उसके बाद लड़का चल गया कहीं बाहर में काम करने, शायद विदेश में चल गया था काम करने लड़का। और लड़का विदेश से काम करने चल गया, कोई कोई भी काम ही, ये तो पता नहीं किस काम के चलते, लेकिन दोनों काम करने चल गया। ये दोनों पे बहुत प्यार था। और लड़की का शादी जोर ज़बरदस्ती, शायद घर वाले उनका कोई बगल गांव है, अरे बाप रे यहाँ पे कोई चीज़ है शायद, बगल गांव पे वो दोनों मतलब वो उसका शादी सेट हुआ। ठीक है, शादी सेट होने के बाद वो दोनों कहा जाता है कि वो लोग जब वो लड़का बाहर से आया यहाँ, जब इस गांव में आया तो इस गांव में वो दोनों है ना सुसाइड सुनने में आया था, कर दिए थे। और वो दोनों में कहा जाता है बहुत प्यार था। लगभग वो लोग को 10 साल से वो लोग का प्यार मोहब्बत चलता था। लगभग 10 साल से वो लोग बचपना से एकदम साथ ही पढ़ते थे, घूमते थे। यहाँ पे देख सकते हैं हम ऐसी जगह है, यहाँ पे बहुत ही गड्ढा ऊंचा नीचा है। और इसी जगह है वो कुआं जहाँ पे वो लोग अपना जान दे दिए थे, क्योंकि वो लोग का प्यार बहुत ही प्यार था। और वो लोग कहा जाता है कि वो लोग का बचपना से प्यार था। वो लोग कभी भी पढ़ाई करते थे तो एक साथ, अगर स्कूल भी जाते थे दोनों तो एक ही साथ एक ही टाइम में, क्योंकि वो लोग पढ़ाई एक साथ करना चाहते थे और एक साथ ही ये दोनों प्यार में ही जान दिए थे। देखिए कैसा रास्ता है, उसी जगह ले जा रहे हैं जहाँ पे वो लोग अपना सुसाइड किए थे। यहाँ पे देख सकते हैं कैसा जगह है, देख रहे हैं। अरे बाप रे, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा कांटा है। यहाँ पे देख सकते हैं ऐसा ऐसा कांटा है, देख रहे हैं यहाँ पे। और वो पहाड़ है ना, वहाँ पहाड़ देख रहे हैं, वहाँ पे ये जो पहाड़ है उस पर भी एक वीडियो मैंने बनाया। तो कहा जाता है कि वो लोग जब दोनों प्यार किए, शादी जब दोनों का टिक गया अलग अलग जगह, तो वो दोनों इसी जगह जिस कुआं पे ले जा रहे हैं उसी जगह वो लोग सुसाइड किए थे। और आज भी शायद कहा जाता है कि वो लोग का आत्मा आज भी भटकता है। वो लोग अक्सर स्कूल में जब भी कोई प्रोग्राम होता था, स्कूल में गाने के प्रोग्राम, तो वो लोग एक ही गाना गाते थे। वो था क्या उस मूवी का नाम है, यही वो कुआं है जिस पे वो दोनों आके अपना सुसाइड किए थे। और वो लोग अक्सर ये गाना गाते थे, लो जिए मरेंगे यार कि दुनिया याद करेंगे। समझ, यही गाना वो लोग गाते थे। यहाँ पे देख सकते हैं वो चारों तरफ से ये कुआं है। एक दूजे का साथ कभी, वो सुने हैं ना अजय देवगन का हकीकत का शायद वो गाना है जिसको वो लोग अक्सर गाते थे और अपने जान यहाँ पे दे देते थे। यहाँ यहीं से वहाँ पे देख सकते, वहाँ पे वो लोग बचाया गया था। यहीं पे वो जगह है, लोग कर लो दुनिया याद करेंगे। इस पर एक और गाना है जिसपे वो लोग गाते थे, विजय पथ का भी गाना था, उसको वो लोग बहुत ही अच्छी तरह से गाते थे। तो यार देख सकते हैं मैं यहाँ पे आ गया हूँ, तो यार यहाँ पे लग गया थोड़ा सा, देख सकते हैं मेरा खून यहाँ से बह रहा है पैर से, देख रहे हैं यहाँ पे। तो है गाइस यार वीडियो पे बने रहिएगा। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर कमेंट कीजिए, ताकि मैं आपको इसी तरह का वीडियो को नोटिफिकेशन अप टू डेट देते रहूँगा। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखते हैं कौन कितना लाइक करता है। चैनल को जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। मैं इसी तरह का वीडियो आपको हर रोज़ लाते रहता हूँ। और ये बहुत ही गांव से हट के है, ये कुआं देख सकते हैं यहाँ पे गांव से हट के है। वो दोनों जब सुसाइड किए थे तो वो दोनों का प्यार बहुत काफ़ी लंबा दिन तक चला था। ठीक है, लेकिन जब लड़का कहा जाता है जब बाहर से विदेश आया काम में और उसको पता चला कि नहीं वो सुसाइड कर दिया, तो वो बहुत गांव में शोक जैसा हो गया। ठीक है,
अब आगे का हुआ का नहीं तो हमको नहीं पता, लेकिन इतना पता था कि वो लोग लगभग इसका शादी 10 दिन हुआ था, ठीक है। 10 दिन के बाद ये लड़की है तो वहाँ पे मतलब 10 दिन बाद, जैसे शादी आज है तो आज हफ्ता छूटा, उसके बाद 10 दिन बाद वो शायद टाइम बचल था 10 दिन और डेट किया वो लोग, ठीक है। तो चलिए यार वीडियो बने रहिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।